चलिए दोस्तों, आज हम लेथ मशीन पर शाफ्टिंग बनाना सीखेंगे। पहले शाफ्टिंग को लेथ में अच्छी तरह से पकड़ लेंगे और साइड पीछे सेंटर लगाएंगे। अच्छी तरीके से चौक में बैठा लेंगे और फिर उधर सेंटर में टच कर देंगे। सेंटर में टच करने के बाद उसको थोड़ा सा धागा दे देंगे चौक की तरफ। चौक में जब धागा थोड़ा पकड़ने लायक हो जाए उसके बाद उसको टाइट कर देंगे। इस तरीके से इसको टाइट कर दिए। अब इस सेंटर से थोड़ा टाइट कर इसको टाइट कर देंगे। सेंटर टाइट कर रहे हैं, इसको टाइट कर देंगे। मापेंगे कि कितना mm तक हमें कट लंबा लगाना है। स्केल से माप लेंगे कितना लंबा तक हमें लगाना है। यहाँ पर तो अपना जहाँ तक ले जाना है वहाँ तक खूब ले जाकर वहाँ पर टच कर देंगे। फुल शाफ्टिंग में टच करेंगे, उसके बाद निशान मिलेगा तो वहाँ तक कट लगाना चालू कर देंगे। तो हमारा पीछे बस आगे लेना पड़ेगा। बराबर है। उसके बाद उधर से
निकालेंगे और आधार से बिल्कुल निकल आएंगे। बना दिया तो बनाने वाला निकल आएंगे। लगे